नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल आकाश स्टीम सिस्टम पे एक और फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक और वीडियो लेकर के आपके सामने आया हूं। आप ये देख सकते हैं, आज ये हमारी वीडियो जो होने वाली है ये साउंड बार के बारे में होने वाली है। तो ये साउंड बार जो है आपको एलईडी के साथ ही अटैच करके चलाया जाता है। तो ये अच्छी क्वालिटी का है और कंपनी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे कंपनी के नाम मैं नहीं बता सकता, लेकिन आप ये देख सकते हैं ब्रांडेड कंपनी का है। तो इसमें कुछ साउंड की प्रॉब्लम आ गई है, तो इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो आज इसको हम रिपेयर करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए। और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके लिए 1 सेकंड का काम है, लेकिन हमारी बहुत बड़ी हेल्प हो जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर लीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए इसको शुरू करते हैं। तो यहाँ इसको पहले पावर प्लग को हम इन करते हैं। तो यहाँ आप देखिए इसमें लाइट आ चुकी है, लेकिन इसमें आपको कोई साउंड वगैरह आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये इसमें ब्लूटूथ नहीं लगा हुआ है, ये ऑक्स केबल के थ्रू चलता है, क्योंकि ये जो है एलईडी के साथ अटैच हो जाता है। तो इसमें बेस वगैरह अच्छी खासी क्वालिटी की हमें देखने को मिलता है। तो चलिए इसको हम रिपेयर करेंगे। अभी इसमें कोई साउंड नहीं है, तो इसको खोलेंगे और खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, और जो भी इसमें दिक्कत होगी वो इसको रिपेयर करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। अब वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए, तभी आपको समझ में आएगा। चलिए इसको खोल लेते हैं फटाफट से। खोलने के बाद इसको हम चेक करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करके हम बताएंगे, और ये किस तरीके से रिपेयर किया जाता है वो भी आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो में बने रहिए। अब वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। तो यहाँ पे स्क्रू हमने अच्छी तरीके से खोल लिया है, और सारे स्क्रू को इसको संभाल कर रख लीजिए, ताकि ये दोबारा कहीं गुम ना हो जाए। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, क्योंकि लूज वगैरह अगर ये रह जाएंगे तो फिर इसमें अच्छी क्वालिटी की आवाज़ आपको नहीं मिलेगी। चलिए इसको कवर को हटाते हैं, फिर इसको चेक करेंगे। और अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिएगा। तो इसको अच्छी तरीके से आपको खोलना है, क्योंकि इसमें 1-2 लॉक लगे हुए होते हैं। तो लॉक को भी अच्छी तरीके से आपको निकालना है, ताकि टूट ना जाए। तो यहाँ पे इसको हमने खोल लिया है, और खोल करके इसको चेक करेंगे। तो सबसे पहले इसका हमको स्पीकर चेक करना होगा, तो यहीं से शुरू करना है। तो सबसे पहले स्पीकर चेक कर लीजिए। अब चलिए एक बार इसको हम लाइट से चालू करेंगे। और यहाँ आप देखिए इसमें कोई ज़्यादा बड़ा सर्किट नहीं लगा है, छोटा सा एक सर्किट इसमें लगा हुआ है। अब इसको पावर हम एक बार देते हैं इसमें। तो ये 5 वोल्ट से ऑपरेट होता है, तो इसका एडेप्टर भी आता है। लेकिन जब ये टीवी में लगता है तो टीवी में यूएसबी केबल लगा होता है, उसके थ्रू इसको करंट मिल जाता है, तो 5 वोल्ट की सप्लाई मिल जाती है। तो यहाँ देखिए आप, ये वॉल्यूम की यहाँ पिन जो हमारे देख रहे हैं, इसमें 6 पिन का वॉल्यूम हमारा लगा हुआ है। तो इसको शॉर्ट करके देख लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि वॉल्यूम ख़राब हो जाता है, तो जब इसकी पिनें शॉर्ट करेंगे तो आपको आवाज़ आपको मिल जाएगा इसमें। तो इसको पहले इसको चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से बारी बारी से आप इसको पिन को शॉर्ट करके आप चेक कर लीजिए। 6 पिन का होता है, तो इसमें पहला और दूसरा पिन जो होता है वो इनपुट का होता है। तो यहाँ पे हमें कोई साउंड नहीं मिला है, हमने शॉर्ट करके इसको देख लिया है, लेकिन इसमें हमें कोई भी आवाज़ इसमें नहीं मिल रहा है, ना ही इसमें कोई ग्रिड बन रहा है। तो इसका वोल्टेज को चेक करना होगा। पहले वोल्टेज हम चेक करेंगे इसको, अब वोल्टेज चेक करने के बाद इसको हम रिपेयर करेंगे। तो इस तरीके से आपको रिपेयर करना है। तो स्टेप बाय स्टेप आपको जब देखेंगे तभी आपको ये समझ में अच्छी तरीके से आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सप्लाई हमारा बिल्कुल आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, वोल्टेज हमारा बिल्कुल सब ठीक है। अब इसको वोल्टेज को हम चेक करके भी आपको दिखाएंगे, तो वीडियो में बने रहिएगा। पहले यहाँ पे हम ग्रिड वगैरह चेक कर लेते हैं कि कहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे हमें कहीं भी कोई साउंड थोड़ा सा भी हमें नहीं मिल रहा है। तो यहाँ या तो इसकी आउटपुट में जो हमारा दिक्कत है, तो कहाँ पे दिक्कत है इसको हम वो मीटर के ज़रिए हम आपको चेक करके अभी दिखाते हैं। पहले अपनी तरीके से मैनुअली जो है सबसे पहले आप चेक कर लें।
इसके बाद मल्टीमीटर आप ले लीजिए। अब मल्टीमीटर को वोल्टेज से आप चेक करेंगे हम, तो इसके लिए हम डीसी 200 रेंज पे रखेंगे। आप चाहे तो 20 वोल्ट पे भी आप इसको रख सकते हैं, लेकिन हम इसको 200 वोल्ट पे हमने डीसी 200 वोल्ट पे रख लिया है प्रोब को। इसको चेक करेंगे कि हमारा वोल्टेज, हमारा आउटपुट में हमारा वोल्टेज बन रहा है या नहीं बन रहा है। यहाँ आप सर्किट देख लीजिए, 2 इसमें आईसी लगाया हुआ है। तो ये हमारे 2 आईसी जो लगी हुई है, ये हमारे स्पीकर के आउटपुट पे लगा हुआ है, जो हमारा सिग्नल रिसीव करके हमें आउटपुट वोल्ट हमें स्पीकर के लिए देता है। तो वोल्टेज जो है, वोल्टेज तो हमारे इसमें सब कुछ ठीक है। हमारा आउटपुट वोल्टेज नहीं मिल रहा है और ना ही यहाँ पे कोई पिकअप बन रहा है। तो ये देखिए, ये आईसी आपको दिख रहा है, ये आईसी का नंबर मिटा हुआ है, जो कि मैं आपको इसका नंबर अभी नहीं बता पाऊँगा। जब मैं इसको चेंज करूँगा मैं आपको बता दूँगा। तो अब इसमें आईसी नंबर इस पर अभी कुछ भी शो नहीं कर रहा है। तो हमें इसकी डाटा शीट निकालेंगे, डाटा शीट के ज़रिए हम इसकी नंबर हम पता करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, ये इसमें बिल्कुल हल्की सी साउंड, इसमें बिल्कुल जैसे शॉर्टिंग होता है उस तरीके का इसमें आवाज़ हमें देखने को मिल रहा है। मैं आपको ये अलग से ऑक्स केबल लगा के दिखा देता हूँ कि पहले वाला ऑक्स केबल भी ठीक है, लेकिन ये अलग से इसको हम आउटपुट सिग्नल हम दे रहे हैं। तो हमने सेटर बॉक्स का तार ले लिया, सेटर बॉक्स का जो ऑडियो है वो हम यहाँ पे सिग्नल के लिए दे रहे हैं। यहाँ देखते हैं कि आवाज़ कैसी आ रही है। चलिए इसको सोल्डिंग कर ले। सोल्डिंग करते समय एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि पॉइंट एक दूसरे में टच ना करें, नहीं तो इससे आपके और ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए हल्की साउंड जो है हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि पहले भी बिल्कुल हल्की सी साउंड इसमें आ रही है। तो इसमें हल्का सा साउंड आ रहा है, मैं आपको सुना देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से आप वोल्टेज वगैरह चेक आप कर सकते हैं। यहाँ चेक ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे हल्की सी साउंड जो है मिल रहा है। तो ये आईसी दोनों चेंज करना है। तो ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे, क्योंकि अभी जो है कस्टमर को बताना पड़ेगा इसकी आईसी ख़राब है। तो हम उनको बता के जब इसको चेंज करेंगे तो आपको हम दिखा देंगे और आईसी नंबर भी आपको बता देंगे। तो ये आज की छोटी सी वीडियो थी, जो हमें उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। इसकी नेक्स्ट पार्ट हम बहुत जल्दी लेकर के आने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। हम फिर किसी और नए वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय दोस्तों।